गाइस, तो इस तरह की साउंड इफेक्ट अपने वीडियो में यूज़ करना चाहते हैं। इसके लिए आप लोगों को क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना है। क्रोम ब्राउज़र में चले आने के बाद आप लोगों को इस वाले वेबसाइट में चले जाना है। उसके बाद आप लोगों को कोई सा भी एक साउंड इफेक्ट सुन लेना है। आपको जो सा भी साउंड इफेक्ट पसंद लगता है उसके नेम पे आप लोगों को क्लिक करना है। नेम पे क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे करना है, यहाँ डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आ गया, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। देख सकते हैं डाउनलोड होकर रेडी हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।